बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, खुशामदेद पाक वेदर इन्फो में। चैनल पे पहली दफ़ा तशरीफ़ लाएँ तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिए। ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेंगे। इंशाल्लाह मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट घर बैठे इसी तरह आपके मोबाइल फ़ोन पर बिल्कुल फ्री में हासिल होती रहेगी। आपने बैनर बिल्कुल सही देखा है। आज रात से बारिश की शिद्दतों में मज़ीद इजाफ़ा होने वाला है। गुज़िश्ता और आइंदा 24 घंटे क्या मौसम रहना है, इसकी इंशाल्लाह मुख्तसरन अपडेट दे रहा हूँ। बड़े ध्यान से वीडियो को देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा। गुज़िश्ता 24 घंटे का हवाला देखते हैं प्यारे दोस्तों। तो कश्मीर, शुमाल मशरक़ी पंजाब, इस्लामाबाद, बलाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिशें होती रही हैं। पहाड़ों के ऊपर बर्फ़बारी का भी सिलसिला बदस्तूर जारी रहा है। इसके अलावा मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम ठंडा और खुश्क रहा है, जबकि शुमाली बलोचिस्तान और शुमाली इलाका जात में शदीद तरीन ठंडा रहा है। अगर मैं ज़िक्र सुनाता हूँ आपको सूबा वाइज सूरत हाल का, तो अब क्या होने वाला है आइंदा 24 घंटे। शुरू करते हैं पंजाब से। तो पंजाब के मौसम की अगर सूरत हाल देखते हैं तो लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, गुजरात, हाफिज़ाबाद, शेखुपुरा और ख़ित्ता पोटोहार में गरज चमक के साथ बारिश होने का इम्कान मौजूद है और चंद मकामात पर बड़ी शदीद तरीन मूसलाधार बारिश होने और साथ में जालाबारी का भी इम्कान है। इसके अलावा मरी और गिलियात में बर्फ़बारी भी मुतवक्को है। इस दौरान सरगोदा, खुशाब, मियांवाली, फैसलाबाद, टोबा टेक्सिंग, झंग, साहिवाल, कसूर, ननकाना साहिब, मंडी बहाउद्दीन और बहावल नगर में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मुल्तान, बहावलपुर, बहावल नगर, डीजी खान, खानेवाल, साहिवाल, खानपुर और रहमियार खान में शदीद धुंध छाए रहने के वाज़े इम्कानात मौजूद हैं। अगर हम जिक्र करते हैं इस्लामाबाद का, तो इस्लामाबाद में मतलब अबरालूद रहना है और मूसलाधार बारिश का बाज़ मकामात पे इम्कान है, जबकि जालाबारी की भी इस्लामाबाद के लिए पेशनगोई की जा रही है। गिलगित बल्तिस्तान की जो सूरत हाल है, यहाँ पर गरज चमक के साथ बारिश, बर्फ़बारी और बाज़ मकामात पर जालाबारी का इम्कान बदस्तूर मौजूद है। तो इस तरह से गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की सूरत हाल सेम है। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम करे। खैबर पख्तूनख्वा का जिक्र करते हैं तो चित्राल, दीर, सवात, मानसेरा, एबटाबाद, कोहिस्तान, हरीपुर, सवाबी, मर्दान, पेशावर, चारसदा, नौशहरा, कोहाट, करम और लकी मरबत में गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फ़बारी का इम्कान मौजूद है। और नाज़रीन, अगर बलोचिस्तान को देखते हैं तो यहाँ पर मौसम ठंडा और खुश्क रहेगा और पहाड़ी इलाकों का जिक्र किया जाए बलोचिस्तान के, तो शदीद तरीन ठंडा मौसम रहने की पेशनगोई की जा रही है। आखिर में जिक्र करते हैं सिंध का, तो सूबे के बेशतर इलाकों में आइंदा 24 घंटे मौसम सर्द और खुश्क रहेगा, ताहम सखर लाड़काना में धुंध पड़ने का इम्कान मौजूद। और मोहतरम नाज़रीन, अगर जिक्र करते हैं शहर कायद कराची का, तो महकमा मौसमियात का वाज़ेह ऐलान है कि कराची में ठंड फ़िलहाल अभी बाकी रहनी है। सुबह और रात में अच्छे खासे दर्जे हरारत गिर रहे हैं और दिन में जो थोड़ी सी गर्मी महसूस होना शुरू हुई थी, वो भी काफ़ी तब्दीली आ चुकी है। और चूँकि दिन में तेज़ हवाएँ चल रही हैं कराची में, इसलिए दर्जे हरारत फिर दोबारा से कराची का कम होना शुरू हो गया है। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट। मिलते हैं अगली अपडेट में। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।